गाइस, क्या आपको पता है जो सेंटर फ्रेश अभी हम आज खा रहे हैं, ये सेंटर फ्रेश की शोध 5700 साल पहले हो चुकी है। और एक महिला है, आपको स्क्रीन पे उसका फ़ोटो दिखता होगा। ये महिला 5700 साल पहले ही ये चिंगम को खा के फेंकी हुई है और वही चिंगम आज अपने शोधकर्ता को मिला है। तो वो चिंगम कैसा दिखता है, आइए हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। ये जो आपको पीछे स्क्रीनशॉट दिख रहा है, ये है च्युइंगम का असली पिक्चर, जो 5700 साल पहले वो महिला ने चबा के फेंका हुआ था। ये हमारे शोधकर्ता को मिला हुआ है। तो गाइस, ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए खिसी वाला फैक्ट्स को।